मैं आपके यहाँ ढीला जन छोड़िया मामा नहीं थोड़ा पीछे जाएं, लंबा सांस लें, छोड़ें, ढीला छोड़ें इसको, लंबा सांस लें, छोड़ें, बस इसको ढीला छोड़ें, ढीला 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 छोड़ें। दोनों हाथ यहाँ ढीला छोड़ें। फिर हाथ यहाँ पकड़, इसको ढीला छोड़ें। जब आप सुबह शाम एक्सरसाइज करोगे ना, इस तरह कहीं यहाँ पर रखकर उस पर 5 मिनट तक इस तरह करोगे, जिस तरह ये करा था, ठीक है। करंट लगती है ना थोड़ी सी, मशीन लेके रखे ये बड़ा बड़ा ज़रा मशीन आ गई। हाँ, ब्लड सर्कुलेशन के लिए। बस थोड़ा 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 बस, बर्दाश्त कर, थोड़ा बर्दाश्त करें। सोने लगती है, ये करंट देता है, करंट जैसे करंट होता है। इसका स्पीड अभी 2 पर है, हम 10-12 तक पहुंचाते हैं, आपका सिर्फ 2 पर है, 2 पर भी आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। थैंक्स। जो पट है ना, पट्टों को अंदर से लेना हो कैंसर। ये 2 के ऊपर है। नहीं, अभी ये 5 पर है। ये बाजू को खींच रहे ना खींच रहे।
हैं। अभी तक वो मुझे बताएं कि अगर उन्होंने कहीं पर मदरसा बनवाया हो, कोई मस्जिद बनवाई हो, तो आप मुझे बता दें। इस्लाम के नाम पर वो लोग वोट मांगते हैं, कोई मदरसा बताओ, चंदे के पैसे से बनाया होगा, चंदे के पैसे नहीं, आप हुकूमत के पैसे से मस्जिदें बनवाओ, मदरसे बनवाओ, कोई अच्छा सा काम करके दिखाओ। अभी तो मैं एक वीडियो देख रहा था, तो वहाँ पर एक छोटा बच्चा है, मैंने शायद लिया था 4-5 साल का होगा। आपने इस्तीफा नहीं दिया, हाँ कॉन्फ्रेंस नहीं आपने की, हाँ, उसको हम अगवा कर देंगे। बेटी को अगवा करेंगे। बेटा ये पूरे पाकिस्तान में बड़ा डीलर है, हाँ, चाइना से ये मंगवाता है चीज़ें, ये बिजली शार्ट और बिजली महंगी कर के आवाम आधे से ज़्यादा पाकिस्तान सोलर पे पहुँचे हुआ है, हाँ ना, फिर भी इनके पास बिजली नहीं है। दाव कोई लुटे रहे हैं सब। वालेकुम भाई, आपका क्या नाम है? मेहदी रज़ा। अच्छा मेहदी रज़ा, आप कहाँ से आए हैं? डेरा गाजी खान से। डेरा गाजी खान से। अच्छा, तो आपका क्या मसला था, क्या तकलीफ थी आपको? मेरा कमर का मसला था, मोरों का। अच्छा। और डिस्क डैमेज थी। अच्छा, तो कमर में भी दर्द था? कमर में भी दर्द, टांग में नीचे दर्द ज़्यादा था कि नहीं? बहुत दर्द था। अच्छा, इधर गर्दन में भी दर्द था? गर्दन में दर्द था, हाथ में दर्द होता था, अच्छा। सुन हो जाती थी। अच्छा ठीक है, तो आपने इलाज मुआवजा कहीं और से भी क्या करवाया कि नहीं? बहुत इलाज किया, तो आपको वहाँ से फ़र्क नहीं मिला दवाइयों से? नहीं इतना फर्क नहीं मिला। नहीं मिला। अच्छा, तो आप मेरे पास कैसे आ गए? आपकी टिकटॉक के ऊपर वीडियो देखी है, अच्छा आपसे रब्ता हुआ है। अच्छा, और आपके पास है। डेरा गाजी खान से आप आए डेरा हैं? गाजी खान से है। चलो ठीक है, तो अभी हमने जो आपके लिए जो एडजस्टमेंट की, कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट, जो आपका इलाज किया, इसके बाद आप कितना अपने आप को हल्का समझ रहे हैं, आप आराम या फ़र्क महसूस कर रहे हैं? 80-85%। 80-85%। अभी आप तकरीबन 1 घंटे के अंदर अंदर आप 85% जो है ना आराम महसूस कर रहे हैं, आपका दर्द जो है ना ख़त्म हो गया, अपने आप को आप हल्का सा महसूस कर रहे हैं। चलो ठीक है, अच्छी बात है। हमने कोई टेबलेट वगैरह, कोई इंजेक्शन वगैरह लगवाई है आपको, या ड्रॉप वगैरह? नहीं, बिल्कुल। अच्छा चलो ठीक है। तो इस इलाज के बारे में आप और लोग क्या बताना चाहते हैं कि इलाज करें या डॉक्टर के पास जाए, पेन किलर खाएँ या इंजेक्शन लगवाएं या ऑपरेशन करवाएं, या ये इलाज लेना? अच्छी बात है, पहले ये इलाज करके देख लें। क्योंकि इसका किसी किस्म का साइड इफेक्ट नहीं कोई है, साइड इफेक्ट नहीं। नहीं इसमें किसी किस्म की तकलीफ है, नहीं इस पर लाख रुपए का खर्चा आता है। ठीक है, बिल्कुल। अच्छा, बस अल्लाह आपको और भी सेहत दे, अल्लाह आपको शिफा दे। हाँ। अस्सलाम वालेकुम।